ए छोटू, तो उस दिन कहते हैं बिना नेट के इंस्टाग्राम चलते हैं, तो कैसे चलते हैं दिखाओ, आज हम भी अपने मोबाइल में चलाते हैं। देखिए कैसे है ना, मैं बिना इंटरनेट के इंस्टाग्राम फेसबुक या व्हाट्सएप और यूट्यूब भी चला सकते हैं, या तो कुछ भी चला सकते हैं।